सोचिए, अगर एक दिन पृथ्वी को अचानक छींक आ जाए तो क्या होगा? इंसानों की छींक से ज्यादा हवा हिलती है, लेकिन पृथ्वी की छींक, वो तो पूरे ग्रह को हिला देगी। एक ही छींक में जमीन ऐसे कांपेगी जैसे हजारों भूकंप एक साथ आ गए हों। पहाड़ टूटकर सरकने लगेंगे, समंदर की लहरें आसमान छू लेंगी। शहरों की इमारतें नहीं, बल्कि पूरी की पूरी टेक्टोनिक प्लेटें अपनी जगह से फिसलने लगेंगी। और अगर छींक थोड़ी भी जोरदार हुई तो धरती की कक्षा में हल्का सा बदलाव आ सकता है, यानी दिन छोटे, रातें लंबी, या मौसम पूरी तरह उलट पुलट। मजेदार बात यह है कि धरती को असल में छींक नहीं आती,